नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल निशा कंप्यूटर में। तो अभी मैंने सर्च मारा YouTube पे, तो SSD इंस्टॉलेशन वगैरह का भी डिमांड बहुत है। मतलब YouTube पे कि SSD वगैरह इंस्टॉल कैसे करते हैं। तो मैंने सोचा फिर हम क्यों पीछे रहें, हम भी एक बार ट्राई कर लेते हैं, हम भी SSD इंस्टॉल कर देंगे। तो आज हम डालेंगे 128 GB का एक SSD है, ठीक है, जो कि इसमें इंस्टॉल करना है। कस्टमर ने लैपटॉप लाया, कस्टमर को समझा नहीं एक्चुअली इशू क्या है, लेकिन इशू ये था कि इनका हार्ड डिस्क ख़राब है। और ये चीज़ ठीक है, कस्टमर है, नहीं समझता भाई। तो ये हम टेक्नीशियन है तो हमको तो आसानी से मालूम पड़ जाता है। तो हमें 128 GB का SSD इसमें इंस्टॉल करना होगा। और कैसे करते हैं चलिए देखते हैं। और इसे मैंने अभी तक देखिए ओपन नहीं किया हुआ है। तो सबसे पहले आप अपना हार्ड डिस्क निकाल लीजिए लैपटॉप से, ठीक है। जैसे ये मैंने निकाल दिया है। और इसमें इजी सबसे ये है कि इसका ऊपर से ही इसमें हार्ड डिस्क है, इसमें ज़्यादा हैवी काम नहीं करना है। आप देख सकते हो लैपटॉप की कंडीशन कैसी है, काफ़ी टूटा फूटा है और काफ़ी जूना है। कस्टमर को चलाना था और 6-7 महीना साल भर, तो मैंने सोचा फिर SSD आप डाल लीजिए, क्योंकि उससे अच्छा ऑप्शन और नहीं है। और ये HD हार्ड डिस्क मैंने चेक किया है, ख़राब है, कस्टमर को रिपेयर नहीं करना ही है, ठीक है। और रिपेयर एवरीथिंग से होगा भी नहीं, क्योंकि वो उसका आवाज़ आ रहा है, साउंड आ रहा है उसमें से। तो ये है 128 GB का SSD, जो कि है EVM का, ठीक है। आप 128 GB देख सकते हैं। हालांकि इंस्टॉल करने पे इतना नहीं होता। और इसे हम इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। और सभी तरीके के SSD को चाहे इसी तरह इंस्टॉल किया जाता है, और हार्ड डिस्क भी इसी तरह इंस्टॉल किया जाता है, कुछ अलग से नहीं आता इसमें, ठीक है। तो ये है इसका SSD जो कि इसमें था। और देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है, फ्रेश है, पूरा नया है। ये इसका स्कैनर है, जो भी यूज़ होता होगा, हमारे तो यूज़ नहीं है फिलहाल। तो हम इसे अब लगाएंगे यहाँ पे, ठीक है। और इसके साथ कुछ कवर नहीं है एक्चुअली, कवर लगाना चाहिए, लेकिन कवर इसमें है नहीं। तो हम फिलहाल के लिए इसे सिर्फ ऐसे ही लगा देंगे, क्योंकि लैपटॉप के अंदर नहीं था, तो भाई हम अपने जेब से तो डालेंगे नहीं, ठीक है। तो ये इस तरीके से हो गया। और इसको फ़िलहाल के लिए मैं कवर लगा दे रहा हूँ। और कवर लगाने के बाद मुझे इसमें पहले SSD अगर इंस्टॉल हो गया तो बाद में मैं इसमें सेटिंग करके इसे थोड़ा अच्छे से फिट करूँगा, ताकि ये हिले नहीं, मतलब प्रॉब्लम ना आवे, ठीक है। हालांकि वो चीज़ आपको दिखाने की ज़रूरत नहीं है, इसमें सभी लैपटॉप में मोस्टली आते ही हैं, लेकिन इसमें नहीं है। तो वो हमको एडजस्ट करना पड़ेगा और लगा देंगे हम बाद में, उसका कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। तो इसे मैंने चलिए लगा दिया इस तरीके से। और ये SSD बहुत आसान होता है लगाना, कुछ नहीं होता है, जैसे हार्ड डिस्क लगाते हैं वैसे SSD लगाते हैं। तो ये ऊपर से था, आपने देखा मैंने कैसे निकाला और कैसे बैठा है। अगर इसका कोई लैपटॉप का बॉडी है आपके पास, कवर है एक्स्ट्रा, तो आप उसमें लगा सकते हैं, ओके। तो अब चलिए मैं इसे ऑन करूँगा। काफ़ी पुराना लैपटॉप है, ठीक है, ओल्ड टाइप लैपटॉप है। बस हुआ इसमें, और इतना ही है। और उसके बाद इसमें आपको विंडोज़ लोड करना रहता है, अदरवाइज़ विंडोज़ जब तक आप लोड नहीं करेंगे तब तक ये वर्क नहीं करेगा। तो कस्टमर का ओल्ड लैपटॉप है, तो उसमें 10 तो चलेगा नहीं, तो मुझे 7 ही लगाना होगा इसमें, ठीक है। और 7 लगा दूंगा। और इसमें मुझे बायस वगैरह कोई अलग से सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि SSD लगा है और डायरेक्ट विंडोज़ लगा रहा हूँ, तो ऑटोमेटिक वो ले भी लेगा, ठीक है। अलग से मेहनत करने की ज़रूरत मुझे इसमें नहीं है। तो देखिए मैं, सॉरी, देखिए मैं अभी यहाँ पे पिन लगाया मैंने। अभी ये जो मेरे लैपटॉप का पिन है, हालांकि ये मेरा पर्सनल है, पर ठीक है, हम इसे यहाँ पे लगा देंगे, ठीक है। इसका जो कनेक्टर है इसे वहाँ पे लगाइए प्रॉपर वे। कहाँ गया इसका पिन, ये रहा पावर का, सॉरी पावर का, इसका यहाँ पे इसे इस तरीके से प्लग इन कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद बटन को ऑन कर दूंगा मैं, और लैपटॉप ऑन करते ही ये ऑटोमेटिक अपना ले लेगा, ठीक है। तो ये लैपटॉप मेरा चलो ऑन हो चुका है लैपटॉप भी। तो ये देखिए हो गया, अरे ऑटोमेटिक चला जाएगा, ठीक है। और 7 में एक चीज़ और है, 7 होने के बाद आपको DRPS वगैरह मारना पड़ता है, तो वो ज़रूरी है, अदरवाइज़ उसके बिना नहीं लेगा।
तो कैसे इंस्टॉल करते हैं, फ़िलहाल एसएसडी पूरा अच्छे से स्टेप बाय स्टेप वो मैं बता रहा हूँ आपको। आपको एसएसडी लगाना है, उसके बाद आपको विंडोज़ लोड करना है, विंडोज़ भी कैसे लोड करना है वो भी सीख लीजिए। ऑलरेडी मैंने विंडोज़ इंस्टॉलेशन के ऊपर 4 से 5 वीडियो बना के डाले हैं, पर ठीक है, जो चीज़ हम बना रहे हैं उसके ऊपर स्टेप बाय स्टेप हम काम करेंगे, ठीक है। तो ये अभी पूरा विंडोज़ ले रहा है, मतलब 7 है तो 7 दिखा रहा है वो, और देख रहे हैं इसकी स्पीड अभी काफ़ी अच्छी है पहले से, जबकि ओल्ड लैपटॉप है, ये बहुत ओल्ड लैपटॉप है तोशिबा का। तो देखिए अभी मैं इसे, हमें इंस्टॉल नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है, फिर इंस्टॉल पे क्लिक करना है। इंस्टॉल पे होने के बाद लैपटॉप फटाफट हो जाएगा, उसका कोई टेंशन नहीं है। अभी देखिए, अभी हम इसमें अल्टीमेट डाल देंगे, प्रोफेशनल नहीं डालेंगे, पता नहीं वो लेगा कि नहीं, तो इसलिए हम अल्टीमेट 64 बिट डालेंगे। तो आप देख सकते हो, ये देखिए, इसे इंस्टॉल कर दूंगा मैं, फिर एक्सेप्ट कर लूँगा, ठीक है। उसके बाद टैब दबा के नेक्स्ट कर दूंगा, फिर नीचे हम कस्टम एडवांस पे आ जाएंगे और क्लिक करेंगे। तो इसमें देखिए 119.2 मतलब 128 GB है, और 120 और 119 GB शो कर रहा है, और ये सभी में रहता है, सिर्फ इसमें नहीं है, ठीक है। तो इससे हम ड्राइव बना लेंगे। तो कस्टमर को एक्चुअली कितना ड्राइव सी के लिए रखना है वो तो नहीं पता, लेकिन इसमें जो ज़्यादा डेटा एक्चुअली शायद उसका यूज़ नहीं होता है, तो हम एक काम करेंगे, इसको 100 GB का रख देंगे और 20 GB एक्स्ट्रा उसके डेटा के लिए रख देंगे, कुछ डेटा वगैरह रखना हो तो उसके लिए। हालांकि इसमें अगर अलग से नहीं करेंगे तो अच्छा है, बट ठीक है, कस्टमर को डेटा कुछ इतना रखता नहीं कस्टमर, उससे इतनी ज़रूरत पड़ती नहीं है। तो हम इधर 100 GB कर देंगे, 100, ठीक है, 100 हो गया, GB हो गया 1000, शायद ज़्यादा हो गया क्या, एक मिनट देख लेता हूँ, कुछ तो प्रॉब्लम हुआ है, शायद गड़बड़ हुआ है। नहीं, बराबर है 100 GB, ठीक है। मैं थोड़ा कन्फ्यूज़न हो गया था, 1000 मतलब 100 GB हो गया। तो अभी हम क्या करेंगे, सी ड्राइव हमको बड़ा रखना रहता है, जितना आप बड़ा रख सकते हो उतना अच्छा है सी ड्राइव, ठीक है। फॉर्मेट एक बार क्लिक करो फॉर्मेट पे, फिर ठीक है, फॉर्मेट मार दिया आपने, उसके बाद आप इंटर मार दीजिए, हो गया। और ये धीरे पूरा एसएसडी अपने आप अच्छे से इंस्टॉल होगा, और जब पूरा स्टार्ट हो जाएगा फिर हम मिलते हैं इस वीडियो में। तो देखिए दोस्तों, ये फॉर्मेट होकर अब रेडी हो चुका है, और अब हमें ये सब फिलअप करना होगा, ठीक है। तो टाइप ऑफ यूज़र नेम में हमें कस्टमर का नाम लिखना होगा, तो कस्टमर का नाम है सचिन, SACHIN, ठीक है। पासवर्ड में हमें कुछ भी नहीं लिखना है, ठीक है, तो इंटर कर देंगे। हमें कुछ भी पासवर्ड नहीं रखना है तो इंटर कर देंगे। यहाँ पे हमारे पास प्रोडक्ट की नहीं है तो हम स्किप करेंगे इसे, ठीक है, इंटर करेंगे। फिर इसके बाद आस्क मी लेटर, ये इंटर आके करेंगे। फिर आपको डेट टाइम सेट करना है तो कर दीजिए, वरना इंटर करके हम बाद में भी देख लेंगे। तो हमें इसमें से कोई नेटवर्क कनेक्ट नहीं करना है तो स्किप करेंगे इसे, ठीक है। यहाँ पे मैंने स्किप कर दे रहा हूँ, और ये आपका पीसी इंस्टॉल होके रेडी हो गया है। तो ठीक है, तो ये हो गया आपका 128 GB फुल SSD इंस्टॉलेशन। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा, तो प्लीज़ वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।